हमारे सूफिया फरमाते हैं जब कोई शख्स एक मर्तबा अल्लाह कहता है, अल्लाह उसकी तरफ नजर रहमत से देखता, उसके गुनाह जल के राख हो जाते। उसके जिक्र की लज्जत, उसके जिक्र की चाशनी से अपने मन की आबादी का सामान कीजिए। आज एक आंसू, सिर्फ एक आंसू, जिससे पूरी आंख नहीं बल्कि पलकों के बालों में से एक बाल की जड़ भीग गई खौफे खुदा की वजह से, कल कयामत के दिन वो बाल खड़ा हो जाएगा।